Born in 1987, Asif Sharif Sheikh is a Mumbai-based artist. He is qualified in ATD and has completed his GD Art, Drawing and Painting from L.S. Raheja School of Art, Mumbai and Diploma in Art Education from Vasai Vikasini's College of Visual Art. Nature and its panoramic grandeur is omnipresent in various forms, in different seasons and arenas. It is the ultimate source of inspiration and motivation for any sensitive artist. I am deeply obsessed by these marvels of nature and fascinated by the resulting happiness that their proximity brings upon us. And so is life colorful, exhilarating and pleasant. Its colorful hues often leave deep impressions and everlasting impact on all. Vivid, realistic and impressionable occurrences and happenings in human life often leave indelible marks on a sensitive soul and result into perceptive expressions revealed through an artist's vision, enunciates Asif. Art explores and expresses that which we hold deep in our psyche which has impacted us profoundly. A poet emotes through poetry like an artist who uses his visual language to give expression to the same. Here, Asif paints poetry on his canvas passionately contemplating, metamorphosing and evolving along with his works of art. His proficiency in handling various techniques and chosen medium is meritorious. The color palette is vivid, warm, cool, neutral, muted et al. Seem to occupy his space. The color field compositions have forms that are recognizable yet dissolved into intangible, glowing through layers and or hidden in the mystical void. The aesthetic arrangement of elements, the textures created with daubs of color, the glazing that hide reveals, the numinous light and the obscure et al., creates an intense exploration of the self, invoking the viewer to interact and dive into the known to introspect the unknown the arenic art evokes. The abstract expressionistic works of Asif is trance-inducing and lyrical in approach which will enthrall the viewer in its ethereal fold of aestheticism. Hello. मेरा नाम आसिफ शेख है, मैं मुंबई महाराष्ट्र से हूँ। मैं कलर्स ऑफ लाइफ सीरीज पे काम करता हूँ। महाराष्ट्र में मेरा होम टाउन है, वहाँ पर मैंने बचपन में काफ़ी सारे पहलों का काम करते हुए देखा है और मेरे घर के सामने लॉर्ड शिवा का मंदिर है। वहाँ पर लॉर्ड शिवा का जो व्हीकल होता है नंदी, उसके इर्द गिर्द मेरा खेलते हुए पूरा बचपन गुजरा है। तो बैल इंडियन कल्चर में काफ़ी जगह इस फॉर्म को यूज़ किया जाता है। तो बैलों में मैंने काफ़ी सारी चीज़ें देखी और मेरे मन के ऊपर उसका काफ़ी प्रभाव हुआ। मुंबई में मैं जब आर्ट स्कूलिंग करने आया तो मैंने मेरे एजुकेशन में आर्ट फॉर्म को जो लिया है वो बैलों को लिया है, क्योंकि जो सेइंग्स होती है, जो मुहावरे होते हैं, मराठी में एक मुहावरा है, बैला सारखी काय मेहनत कर दो, मतलब बैलों जैसी क्या मेहनत कर रहा है। तो एक होम टाउन से मुंबई में आके सेटल होना, आर्ट में काम करना, ये सब चीज़ों में मैंने बहुत सारा स्ट्रगल किया है। उन स्ट्रगल को मैंने अपने पेंटिंग में दिखाने का कोशिश किया था। तो बैलों को मैंने अपना आर्ट फॉर्म लेकर काम शुरू किया और धीरे धीरे उस फॉर्म में काफ़ी सारे चेंजेस आते गए और जैसे जैसे मैं मेहनत करता गया, काम करता गया, उस फॉर्म में काफ़ी सारे चेंजेस हुए, मेरा पेंटिंग डेवलप होते गया और उसमें काफ़ी सारी चीज़ें विजुअली चेंज होती गई और मेरा थॉट प्रोसेस भी डेवलप होता गया। तो मैं मेरे आसपास घटी हुई चीज़ों को देखकर उसमें पेंट करने का कोशिश करता हूँ। जो लोग काफ़ी मेहनत करते हैं पॉजिटिव एटीट्यूड में, मैं उन सब लोगों को इंस्पिरेशन देने की कोशिश करता हूँ मेरे पेंटिंग्स के थ्रू। जो कलर्स मेरे पेंटिंग्स में होते हैं वो कुछ फ्लावर्स जैसे आपको नज़र आएंगे, तो उन पेंटिंग्स को जब आप देखोगे तो आपको एक पॉजिटिव एनर्जी मिलेगी, क्योंकि हम जब स्ट्रगल करते हैं पॉजिटिवली तो उसका रिजल्ट बहुत अच्छा आता है, लेकिन उसको समय लगता है। तो मैं मेरे पेंटिंग्स में यही पॉजिटिविटी दिखाने की कोशिश करता हूँ
और लॉर्ड शिवा का व्हीकल जो नंदी है वो मेरे फॉर्म से कनेक्ट होने के वजह से उस पेंटिंग्स में मैं इंडियननेस देखता हूँ और मुझको नजर आता है, क्योंकि मेरे पेंटिंग्स को काफ़ी लोग एब्स्ट्रैक्ट पेंटिंग्स बोलते हैं, लेकिन मैं उनको सिर्फ एब्स्ट्रैक्ट पेंटिंग न बोलते हुए इंडियन एब्स्ट्रैक्ट पेंटिंग बोलना ज़्यादा पसंद करता हूँ, क्योंकि वो इंडियन कल्चर से इंस्पायर है और इंडियन कल्चर के सार से वो आया हुआ है। थैंक यू वेरी मच।